है वेलकम दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं मेरे हाथों में एक न्यू एयरबड्स है और इस एयरबड्स की परेशानी ये है कि एक एयर में आवाज़ पहुंचाती है और दूसरे वाले एयर में आवाज़ पहुंचाती ही नहीं है। सेम आपके साथ भी यही समस्या हो रहा होगा। एंड जब हम किसी अदर फ़ोन में इसे चेकआउट करते हैं तो उस वक्त क्या होता है कि दोनों एयर में आवाज़ पहुँचती है। इससे साफ साफ पता चलता है कहीं ना कहीं हमारे फ़ोन की जो सेटिंग है उसमें कुछ कमी है। इसकी वजह से दोनों एयर में आवाज़ नहीं जा पा रही है, दोनों एयरबड्स अच्छे से काम नहीं कर पा रहे हैं। यूट्यूब पे कई सारे ऐसे वीडियो है जिसमें कोई भी सेटिंग को अच्छे से रिव्यू नहीं किया गया है, कोई भी सेटिंग अच्छे से नहीं बताया गया है ताकि दोनों के दोनों एयरबड्स अच्छे से काम कर पाए। आप वीडियो में कंटिन्यू बने रहें, मैं आपको शॉर्टली बता करके निकलूंगा और सेटिंग को अच्छे से बता करके निकलूंगा ताकि आप समझ सके और अपनी परेशानी से दूर निकल सके। आपको मैं साइड में स्क्रीन चला दे रहा हूँ, यहाँ पे आप अच्छे से सेटिंग देख सकते हैं, अच्छे से समझ सकते हैं और अपने एयरबड्स की दोनों एयर में आवाज पहुंचा सकते हैं। आपको क्या करना है, अपने फोन के सेटिंग में आना है। सेटिंग में आने के बाद यहाँ पे आपको एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन ढूंढना है। अगर नहीं मिल रहा है तो यहाँ पे डायरेक्टली आपको यहाँ पे सर्च करना है मोनो ऑडियो, ठीक है, MONO, ठीक है, मोनो ऑडियो यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे टाइप करना है। टाइप करने के दौरान क्या होता है कि आपके एक एयर में आवाज़ जाती है तो राइट साइड में आवाज़ आती है, तो ये राइट साइड में पूरा एकदम से फुल क्या होगा, और जब आप लेफ्ट साइड में इसे लेते हैं तो लेफ्ट साइड में आवाज़ आता है। जब आप बीच में इसको देते हैं तो दोनों के दोनों एयरबड्स में आवाज़ आती है। यही एक इसमें समस्या है जो कि आपके फ़ोन में सेटिंग ऐसे क्या होगा, इस राइट क्या होगा या लेफ्ट क्या होगा, तो ये एक गलत है, गलत सेटिंग क्या हुआ है, इसकी वजह से आपके दोनों एयरबड्स अच्छे से काम नहीं कर पा रहे हैं। आपको क्या करना है, अपने इस बीच में रखना है और जब आप बीच में रखते हैं दोनों एयर में अच्छे से आवाज़ पहुंच पा रहा होगा। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। लाइक कीजिए वीडियो के लिए, सब्सक्राइब कीजिए और ये सेटिंग को यूज कीजिए, आपका एयरबड्स अच्छे से काम करने लगेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।